नॉर्मल खांसी में और टीबी की खांसी में कैसे डिफरेंशिएट करें? आई एम डॉक्टर संजय गर्ग, सीनियर कंसल्टेंट फिजिशियन, गर्ग हॉस्पिटल एजी सर एनक्लेव। नॉर्मल खांसी वायरल इन्फेक्शन से या बैक्टीरियल इन्फेक्शन से आम सर्दी जुकाम जो होता है वो 1 से 2 हफ्ते चलता है, और टीबी की खांसी 2 हफ्ते ज़्यादा जब हो जाती है तो टीबी खांसी का शक पैदा होता है। उसकी फिर बलगम की जांच करनी चाहिए, एक्सरे कराना चाहिए और डॉक्टर से कॉन्टैक्ट करना चाहिए, जिससे कि उसको डायग्नोस कर सकें। और 2 हफ्ते ज़्यादा खांसी चल रही है, साथ में फीवर, वेट लॉस, फटीग हो रहा है, तो हमें टीबी का शक होना चाहिए और उसकी जांच करानी चाहिए, और हम लोग एक अपना सेफ, हेल्दी, टीबी फ्री इंडिया बना सकें।